कोल्ड ड्रिंक सिरप से हो रही मौतों के बाद यूपी में भी सिरप की बिक्री और भंडारण पर रोक लगा दी गई है। सरकार की सख्ती का कितना असर दिख रहा है, इसको लेकर दवा विक्रेता संघ के अध्यक्ष सुनील दुबे से खास बातचीत की हमारे सहयोगी आलोक पांडे ने। उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनिए। हम आपको राजधानी लखनऊ के यहाँ थोक, अगर बाजार कहें, मार्केट कहें फार्मा का, तो हम उसमें लेकर आए हैं। आप देखिए कि ये पूरे के पूरे लगभग दुकानें हैं और 2000 के आसपास ये आप देखिए कि जिस तरीके से सामान आता जाता है। हम आपको सुबह सुबह लेकर आ गए हैं। ये पूरा थोक मार्केट है। फार्मा एसोसिएशन जो है उसके अध्यक्ष हैं थोक मार्केट के। सुनील जी, मध्य प्रदेश की इस घटना को लेकर के उत्तर प्रदेश सरकार का जो आदेश आया है, उसके बाद आप लोग के एसोसिएशन ने किस तरीके का कदम उठाया? हमने जब से मध्य प्रदेश का ये जो कांड हुआ है उसको देखते हुए जो है सरकार द्वारा, हमारे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा भी यहाँ उस कोल्ड ड्रिंक सिरप को लेके बैन लगाया गया है, जिसमें हमारी एसोसिएशन ने भी समस्त अपने दवा व्यापारी साथियों को, लखनऊ के पूरे लखनऊ के और प्रदेश के दवा व्यापारी साथियों से भी ये एक सुनिश्चित करने को कहा है कि अगर आप कहीं से भी इस तरह का कोल्ड ड्रिंक दवा सब अगर खरीद, हमारे वहाँ वैसे ही उत्तर प्रदेश में इस तरह की कोल्ड ड्रिंक जो कप सिरप फेल हुआ है उस जिसको पीने से लोग बच्चों की मौत हुई है, वो हमारे वहाँ यहाँ पे किसी भी रूप में अभी उसका खरीद फरोख्त नहीं हुई है। वीडियो जर्नलिस्ट सैफुल हसन के साथ आलोक पांडे, न्यूज स्टेट, लखनऊ। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।